अरे बाप रे बाप, एक दिन लड़का और उसकी बीवी खाना खा रहे होते हैं, तभी लड़के की माँ आकर बैठती है। लड़के की बीवी उसे खाना नहीं देती और बुरा भला कहती है और खाने के लिए उसे पत्ते देती है। माँ मजबूरी में रोते रोते पत्ते खाने लगती है। तभी उनका छोटा बेटा जो पुलिस में है वहाँ आता है। उसने जो किया उसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन उससे पहले बेटा जो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेगा मैं उसे एग्जाम में पास कर दूंगी। यकीन ना हो तो करके देख लो और कमेंट में सरस्वती माँ लिखना मत भूलना। वह गुस्से में भाई भाभी को पत्ते खिलाकर घर से बाहर निकाल देता है।